आज चुनाव के दिन नागपुर में आज महत्वपूर्ण लोकसभा का जो चुनाव है उस चुनाव के दिन हमारी महत्वपूर्ण पदाधिकारी जो महाराष्ट्र प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की संगठन सचिव है आदरणीय हमारी नेता नूतनताई रेवतकर इनको सुबेरे से मोदी सरकार की ये भाजपा सरकार की हिटलर शाही के द्वारा सुबह से घर में नज़र कैद करके रखा और उसके बाद दोपहर के बाद से गणेशपेट पुलिस स्टेशन में यहाँ पर उन्होंने उनको बिठा के रखा उनका गुना इतना ही था कि उनने सिर्फ रामदास तड़स जो कि वर्धा के खासदार है जिन्होंने अपनी बहू को लोहे के रॉड से मारा उसको न्याय दिलाने के लिए वो हमारे पंतप्रधान को ले जाके मिलना चाहती थी वो एक महिला को एक बेसहारा एक बेसहारा महिला को न्याय दिलाना चाहती थी उस बेसहारा महिला को न्याय दिलाने की सजा उनको ये मिली कि मोदी सरकार की और ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार की हिटलर शाही द्वारा उनको आज यहाँ पर चुनाव के महत्वपूर्ण दिन जो कि जनता को वोटिंग करने का दिन था वोटिंग लोगों को करवाने का दिन था एक कार्यकर्ता के रूप में वो महत्वपूर्ण दिन होता है वो महत्वपूर्ण दिन पूरे भारतीय जनता पार्टी के द्वारा षडयंत्र सरें, रचकर इनको पुलिस थाने में यहाँ पे बिठा के रखा इसका मैं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की तरफ से भारतीय जनता पार्टी की हिटलरशाही मोदी सरकार की हिटलरशाही शाही का निर्देश निषेध करता हूँ नमस्कार रेवतकर काल वर्धेला मी रामदास तळस यांच्या विरोधात पत्रपरिषद घेऊन त्यांची सून पूजा तळस हिला न्याय देण्याच्या उद्देशाने आज तिथे पंतप्रधान मोदी येणार होते तर न्याय देण्यासाठी पंतप्रधान मोदी यांना भेटण्यासाठी आम्ही आज जाणार होतो असं मी तिथे जाहीर केलं होतं त्या अनुषंगाने आज सकाळपासून माझ्या घरात चार ते पाच पोलीस येऊन बसले आणि मला नजरकैदेत ठेवलं त्याच्यानंतर मला मी बाहेर जेव्हा निघाली तर मला वारंवार फोन करून बोलावण्यात आले की पी आय साहेब भेटायला बोलवत आहे आणि मी इथे आल्यानंतर यांनी मला ताब्यात घेतलं मला बसवून ठेवलं आत्ता सहा वाजताची वेळ आहे यांनी मला आत्ता सोडलेलं आहे